بعد نزا حمید او اجیسب سمره گفت ائیټم چې دی هغه راولی او ملمنو دا ورکړي حمید سے شابا گفت ائیټم تقسیم کړه شابا پلی گفتم کم دی शुक्रिया था कुम देर डेरा मेरा बाली द्वयम च मंग पदो आधार चौदह के कल स्टार्ट तक अपने नवागस तो मंग सर ग्यारह सौ लीटर रावला मंगा और जमा सर सिलमेन अब्दुल वहाब जमा पसंद के चवाला ले वीडियो गई ग्यारह सौ लीटर तक मंग चढ़ल पर द्रियो मियाश तो किसी दा उस मंग चाल और भू मतलब चूक दस इन दुकानदारान पर मंग नागस्ता नंग अगर टीम मा चे पंद्रह पंद्रह हजार बीस बीस हजार लीटर राजी او مونږ ته دا غې نه پریشانی جوړه چې مارکیټ ته مال نه پوره کېږي نن داسې ټایم ده شپږ کاله پس خو دې کې چې کوم دی ایک نمبر رول لکه نورې کفنۍ نه چې کوم دي هغه په سټارټ کې ډېر زیات پروګرامونه کوي او ډېره زیاته پبلیسټي او هر قسمه سکیمونه که مارکیټ ته ورکوي خو زمونږ د کفنۍ زیات فوکس چې کوم دی هغه په پراډکټ باندې دی سکیمونو او مطلب دا قسمه داسې پروګرامونه له ډېره توجه نه ورکوي په پراډکټ باندې د هغو مین فوکس دی چې موږ پراډکټ خو جوړ کړو او مطلب دا دی مارکیټ ته ورکړو چې د هغې نه موږ ته ریزلټ میلاو شي او گاڑی والا ته اوریجنل چیز میلاو شي زیات فوکس په دې باندې دی کله چې دا سکیم مخې ته راغلی د زرداد بھائی نو ما ته خپل سیلمین ویل عبدالوهاب وایي چې یاره زرداد دی وایي چې زه کار کول غواړم د دې کمپنۍ او ما د کمپنۍ نه چې سکیم ارینج کړه ما وایي چې یاره دا خو ډېره مشکله خبره ده ځکه چې زمونږ کمپنۍ خو زیات فوکس چې کوم دی هغه په پراډکټ دی چې پراډکټ ښه ادا کوي کوم دوکاندار چې کوم څیز استعمال کړی واپس د هغې بیا ډېر زیات ډیمانډ او کوم کسټمر چې اخیستی بیا د هغې زیات ډیمانډ خو بهر کې ما زه ځه ستا دا خبره ښکته نه غورځوم او زه د کمپنۍ سره ډسکس کړم چې د کمپنۍ سره ما ډسکس کړه نو کمپنۍ هغه ډېر مشکل ټارګټ راکړو ما ته وایي چې بھائی دا ټارګټ دی یو نوی پراډکټ او مطلب دا دی دومره غټ ټارګټ دا ډېره مشکله ده چې په دې باندې به موږ دته پای ورکړو او په دې پسې زه تاسو ته یو متل هم کوم متل دا دی چې یو مولوي صاحب بې د بېدې معافي مولوي صاحب ناست دی د هغه چې کوم دی دا مولان چې کوم دی دا ډېر زیات هوښیار دی د هغه کور والا مړه شوه چې کور والا مړه شوه مولوي صاحب د باچا په لور پسې ونښتو چې ته به ماله دا لور راکړې باچا په تشویش کې ولیدو چې یاره دا څنګه خبره ده چې یاره دا خو ډېره مشکل کار دی نو هغه وزیران او مشیران ټول راټول کړه او مطلب دا دی چې باچا د مشوره اخیسته چې بھائی داسې کیس دی وزرا او خپل مشیرانو ته دا خبره وکړه چې باچا سلامت داسې کار وکړه چې ده ته یو داسې مشکل ټارګټ کېده چې مطلب دی هغه پوره کولی نه شي بس خود به خود بس دا هغه ته به وایي چې یاره زما یو مطالبه ده که دا یې پوره کړه بس ٹھیک تھا بتا رہا رشتہ دار کمان نہ آگا بادشاہ ویچ دا سے بسنگ ٹارگیٹ ہی ویچ دا یوں مشیر بکر آپاس جو دا ہوتا خبر ہو کرا چھو تو ہے جو دے بیمبر پا سر بھر آتا ڈول کے وی بے دا بیدی ماں پی مطل لے ویچ دے بیمبر پا سر بھر ڈول کے وی مولئی سے بتا ہوئے ویچ سیدہ بس دم رکھا تھا مسئلہ نہ دا بس کلا چھو دے بیان ٹیم راگ لے مولئی سے بچکم دے بیمبر تا خطے دے کسانو دے ویلی دی شاہ شیر آولے نو چې هغه کله ولا ډول کې راوړې دی ول چې په دې لاس یې ام ګنا ده او که په دې لاس یې ام ګنا ده او که په دوانو لاس دی وانو ام ګنا ده نو اوس دې ده کې د باچا رنگ زړ شوې ده چې بای جانا شه خدا خو وس هغه شرط یې پوره کو په منبر د پاز ډول کې هوا او دا غیر خلکو ته یو فایده مو شو چې دې شي ګنا ده نو زړه چې زرداد لمن ډیر مشکل ټارګټ ورکړي او زرداد هغه پوره کو نو په دې باندې دي ته مبارکباد ما کړه شما نو منیجر سے ایسا خبر ہے ڈسکس کا بولا اگر میں حیران ہوں کہ دا سنگ خبر ہے چھ نوے کسو دا سے ٹارگٹ پورا کول نظب دیبا نے دیتا دیر دیر مبارک بات ہوئے چھ دا دم نہ مشکل ٹارگٹ ترلا سکو او دا کپنے نہ موٹر سائیکل ترلا سکئی نو خبری نوری اگدی نکو دلتا زمانگ چند یو کس دو چاگی دا زمانگ آئل دیر زیاد استعمال کری یا کسان شتا زرداد بیس شو
څومره ټیم نه استعمال ډیر تقریبا کافی وو خوش جی وه تک سویټر دي زمو سره نورم دا سونو مرګری جی دي دا زمو کلی راغلی کسان دی ها څه کمپلین ته راغله دي نه جی نه بالکل نه راغله اوس پورې نه جی آئلو کی مو ہائیڈرالو کی بالکل ہر سخ برابر دی پکے جم برابر دی پتو لم برابر دی ہا دے خلق دا دے خلق کو نہ سمر ٹیم نہ چ استعمال ہے دے خلق کو ساخ پھل لگا یو تجربہ شیر کا چھ دے خلق دا وکا چھ دا دا زو دم نہ ٹیم نہ استعمال ہو نہ فلانی زیم پھل تعارف ہم سرا وکا بسم اللہ الرحمن الرحیم پر محفل کے ناس کم مرگری مہمان چ راغری دی دا گو تار کلے وے ما او دا گو شکریہ دا کو ما چې دی په دې لاند تنگ وخت کې لکه زمو دې علاقې ته ودي زګي تراله بل د زرداد باندې هم شکر ادا کوو چې دا مردان راغله د زمو په دې علاقې کې روزګار کوي نو الحمدلله سیستم اورینټین برابر دی چریږي الان کې د دې ځای نه پتر نور کې غټ مارکیټ ته غر غټ دکان نه دی په لکه او زمو د بارم دا ډیر د خوشاله او د فخر خبره ده چې هر قسمه سہولیات دلته موږ ته موجود دي زه په خپل د هیوم سندرې کار کوم شکر دې اکسیویټر را سره هم شته نورم गाड़ी माड़ी अखल स्टे शू कर दे दीव नमू द काफी आर से ना आए लमड़ू हड्रालिक तेमड़ू दिल तक दुकानों ना स्पेयर पार्टियान होनवर हम ढेर दी खुला का द कम लोजन आए लो हड्रालिक चिदिन अलहमदुल्ला द फके जम बराबर दी पतो लम बराबर दी नो दवा से पूरे मुंह तक देना से शिकायत न दे रहा गले मुंह मुतमईन भी उड़ देना नो द मुंह का इस्तेमाल हो और टेम कम दे वक्त कम दे कनूर चुक मर गई दे खबरी को बोल गाड़ी जरदात खान तबला او خپل مرګره د مخاطب شي زرداد خان ولګه تالیا ول وکي تالیا پهلا بزا جانزیر سره تمخواس کوم چرشی او دته یو هار واجه زبد خپل طرف نه واجه مو دا د خپل طرف نه واجه مانو ډیره شکریا ادا کوم چې دراغل او زمون سره په دې محفل کې شرکت وکړو او بیا د خپل د طرف نه موږ داسې دغه شو نو زستا ته ټول شکرګزار یم او ان شاء الله تاسو به د دې آیلونه او د دې ډرالو نه نورم ان شاء الله مطمئن شي والسلام جانزیب صاحب تا او ریاض صاحب ته بلنه وکړم چې غراشي او د موټر سایکل چابي मैं दावत दे रहा हूँ रियाज हमारे कंट्री मैनेजर को जानजेब साहब को कि वो आए और मोटरसाइकिल का चाबी ले इसको दे मेरा नाम जानजेब है मेरा बुनियादी तौर पे ताल्लुक मानसेरा से है और लुजोन आयल कंपनी के अंदर मैं एज ए रीजनल मैनेजर काम कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह के पिछले 7 साल से मेरी तैनाती इस एरिया के अंदर है और इस हवाले से ये है कि आप लोगों से इतना तारुफ़ नहीं है लेकिन ज़्यादातर हमारे जो एरिए के दुकानदार हजरात मलकन डिवीज़न के हैं वो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह के 90% दुकानदार मुझे जानते हैं। मेरा उनसे 7 साल से वास्ता है और लुजोन ऑयल के हवाले से जाहिर सी बात है कि हमारा जो डिस्ट्रीब्यूटर है पिछले तकरीबन 10 साल से यहाँ पे काम कर रहा है और इतने अरसे के अंदर लुजोन ऑयल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के जहाँ जहाँ पहुँचा वहाँ इसने अपने पंजे गाड़े अपनी क्वालिटी दिखाई और उस क्वालिटी ही के बेस पे अल्लाह के करम से और हमारे जितने हमारे जो मालिकान हैं उन्होंने आयल के अंदर जिस तरह की एक क्वालिटी पैदा करके आप लोगों तक उस आयल को पहुंचाया, आप लोगों ने उस आयल को इस्तेमाल किया, उसका नतीजा देखा, नतीजे अच्छे मिले, फिर अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने कन्विंसिंग कम की लेकिन हमारे आप जैसे जो साथी थे
जो हमारे मायार से मुतमिन हुए उन्होंने अपने तौर पर दूसरे साथियों का तक हमारा मैसेज पहुंचाया और अल्हम्दुलिल्लाह कि आज वो वक्त है कि इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कि हमसे आर्डर पूरे होने मुश्किल हो रहे हैं। और मैं बड़े फख्रिया आप लोगों को ये बात बहुत फख्र के साथ अल्लाह के एहसान के साथ और बहुत फख्र के साथ आप लोगों के तावन के साथ हमारे मलकान डिवीज़न के जितने दुकानदार और मैकेनिक हमारे भाई हैं उन सब के तावन के साथ मैं आज अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, उन सब का शुक्र अदा करता हूं और बड़ा फख्र महसूस करता हूं आप लोगों को ये बात बताने में कि पिछले 10 साल का पूरे पाकिस्तान की नेशनल कंपनियों का रिकॉर्ड उठाकर देखा जाए जितनी तेज़ी के साथ जितनी ग्रोथ लुजोन ऑयल कंपनी ने हासिल की है अल्हम्दुलिल्लाह किसी को नसीब नहीं हुई। लेकिन इसके लिए मैं अपने तमाम डिस्ट्रीब्यूटर्स पूरे पाकिस्तान में हमारे जितने डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स का अमला आप जैसे दुकानदार हजरात आप जैसे मैकेनिक हजरात और आप जैसे ट्रांसपोर्टर हजरात के जिन्होंने अच्छी चीज़ को फर्स्ट टाइम पे हमारे किसी बंदे की कन्विंसिंग पे इस्तेमाल किया उसके बाद जब उनको रिजल्ट मिला रिजल्ट के बाद वो हमारे मुस्तकिल साथी हुए और साथ साथ उन्होंने दूसरे साथियों को भी इसकी तरफ माइल किया। तो मैं इस तमाम बातों को मैं अब ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। मैं ख़ास तौर पर जो है आज की इस तकरीब के हवाले से मैं जरदाद भाई का इंतहाई अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आप सब दोस्तों सब साथियों भाइयों के साथ हमें मुलाकात का एक ज़रिया नसीब किया है। और मैं अलशेख आयल ट्रेडर्स जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं मालाकंड डिवीज़न के मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे साथ यहाँ शबान रोज़ मेहनत और कोशिश करके इस सारी कोशिश के अंदर इनका बहुत बड़ा अमल दखल है। यकीनी तौर पर हमारा अमल दखल कम और इनका ज़्यादा है। इन्होंने बहुत मेहनत की इनकी पूरी टीम का शुक्र अदा करता हूँ शुक्रिया अदा करता हूँ अपने कंट्री मैनेजर रियाज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो वक्तन फ़ौक्तन मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर हमें रहनुमाई देते रहते हैं हमारी सरपरस्ती करते रहते हैं हमें अच्छे मशवरे देते हैं। और एंड पे सारा का सारा आप जो तमाम ट्रांसपोर्टर हजरात का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारी चीज़ को फर्स्ट टाइम पे हमारे किसी दोस्त के कहने पे किसी साथी के कहने पे इस्तेमाल किया और लेकिन उसके बाद जब आपको रिजल्ट मिला रिजल्ट अच्छा मिला और उस रिजल्ट की बेस पे आपने दूसरों को तक हमारी मैसेज को पहुँचाया। अस्सलाम वालेकुम। ये जो महफिल माशाल्लाह आज जो तकरीब सजाई है जरदाद खान साहब ने इस्लाम ने उनके साथियों ने पूरी टीम ने पूरी सेल्स टीम ने सबसे पहले तो मैं उन दोस्तों को मुबारकबाद देता हूँ माशाल्लाह इतने शॉर्ट नोटिस के ऊपर आप लोग सब यहाँ तशरीफ लाए और इस तकरीब को आपने कामयाब किया। और हमारे जो साथी हैं जरदाद खान साहब हैं माशाल्लाह उन्होंने बहुत ही ईमानदारी से मेहनत से लगन से लुजोन इंजन ऑयल के ऊपर काम किया अपने दोस्तों के साथ उनको मुतारिफ़ कराया और भरपूर मेहनत के साथ इस पूरे एरिया में सबसे ज़्यादा इन्होंने सेल किया है लुजोन इंजन ऑयल हाइड्रोलिक भी इंजन ऑयल और उनकी काविशों से मुझे इस बात पे भी बड़ा फख्र है कि हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उन्होंने अपनी अपने जो उन्होंने जो वादा किया था इनके साथ ये बहुत बड़ी बात होती है ये बहुत ही बड़ी बात होती है कि जो इन्होंने कंपनी की तरफ से वादा किया उसको पूरा किया। वरना आप सब जानते हैं यहाँ पर होता कुछ है लोग दिखाते कुछ हैं कहते कुछ हैं करते कुछ हैं मतलब हम बहैसियत माशरा जो है ना इसी वजह से पीछे हैं कि हम वादा खिलाफ़ी बहुत करते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारे जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनको कंपनी की तरफ से खुसूसी हिदायत है कि यार या तो आप अपने किसी भी कस्टमर से वादा मत करो और अगर वादा करना है तो फिर उसे पूरा करो। और इस सिलसिले में हमारी जो कंपनी है उसकी पूरी कोशिश होती है कि वादा खिलाफ़ी ना हो क्योंकि वादा खिलाफ़ी करने से इंसान का एतमाद ख़त्म हो जाता है और कारोबार के अंदर सबसे जो बुनियादी चीज़ है वो है एतमाद। हमारा और आपके दरमियान जो एतमाद का रिश्ता है वो इंशाल्लाह हमेशा कायम और दायम रहेगा। कुछ कंपनी के हवाले से मैं आपके सामने
जो बुनियादी चीज़ें हैं वो ज़रूर जो है वो बताना चाहूँगा। देखें मार्केट में ज़्यादातर जो लोग हैं, जो हमारे कंज्यूमर हज़रात यहाँ बैठे हुए हैं, जो मशीन वाले हज़रात हैं, उनको मैं ख़ास तौर पे जो है मुखातिब करना चाहूँगा। हमारे जहन में वही कंपनियाँ होती हैं जो जिनके पंप्स लगे होते हैं मार्केट में। आपने देखा होगा जिस तरह शेल के पंप्स हैं या कैलटेक्स के पंप हैं, टूटल के पंप हैं, अटक के पंप हैं, हम सिर्फ उन्हीं को ही कंपनी समझते हैं। इसके बारे में मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहूँगा। पाकिस्तान के अंदर एक इदारा है ओगरा, ऑयल एंड गैस रेगुलर अथॉरिटी का, वो दो किस्म के लाइसेंस देती है पाकिस्तान में। एक लाइसेंस होता है जिसके अंदर वो लुब्रिकेंट्स बेस ऑयल से इंजन ऑयल बना सकते हैं, और एक लाइसेंस होता है जिसके ज़रिए वो पंप लगा सकते हैं। कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं कि जिनके पास दोनों लाइसेंस होते हैं, वो पंप भी लगा सकते हैं और इंजन ऑयल भी बना सकते हैं, और कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जो सिर्फ पंप लगा सकती हैं, इंजन ऑयल नहीं बना सकती। अभी फ़िलहाल जो है लुजोन के अंदर हमने जो हमारे पास लाइसेंस है वो है इंजन ऑयल बनाने का, तो हम सिर्फ अभी इंजन ऑयल ही बना रहे हैं। इस वजह से लोग जो है, लोगों को इतना ज़्यादा पता नहीं होता कि यार ये भी कोई कंपनी है, वो सिर्फ कंपनी जो है उसी को समझते हैं। तो ये एक चीज़, तो ये डिफरेंस जो है ना, ये है, इसको आप जो है वो नज़र में रखें कि सिर्फ जो जिनके पंप होते हैं सिर्फ वही कंपनी नहीं होती, वो कंपनियाँ भी जो है वो काम कर सकती हैं, अच्छा तेल बना सकती हैं जिनके पंप नहीं होते। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एक ही सोर्स है रिफाइनरी का, बेस ऑयल का। पूरे पाकिस्तान में जितनी भी बड़ी कंपनियाँ हैं या वो छोटी कंपनी है, बशर्ते कि उनको ओगरा ने लाइसेंस दिया हुआ है, उनका अपना ब्लेंडिंग प्लांट हो, वो फिर क्या करते हैं, वो बेस ऑयल ख़रीदते हैं नेशनल रिफाइनरी से, चाहे वो शेल हो, चाहे वो कैलटेक्स हो, चाहे वो टोटल कंपनी हो, वो सारे के सारे बेस ऑयल ख़रीदते हैं नेशनल रिफाइनरी से। एक ही रिफाइनरी है पाकिस्तान में, और कोई रिफाइनरी नहीं है। लुजोन इंजन ऑयल जो कंपनी है वो भी जो है वहीं से ख़रीदेगी, और शेल भी वहीं से ख़रीदेगा, कैलटेक्स भी वहीं से ख़रीदेगा। उसके बाद अपने ब्लेंडिंग प्लांट पर हम फार्मूले के मुताबिक जो है वो ऑयल को तैयार करते हैं। फिर हमारी अपनी लेबॉरेटरी है जो कि अप्रूव्ड है ओगरा से और हाइड्रोकार्बन से, फिर वहाँ पे उसकी टेस्टिंग की जाती है। जैसा कि अभी वीडियो में भी आपने देखा कि मुख्तलिफ़ टेस्टिंग जो है वो मेथड्स हैं, उसके ज़रिए जो है उनको टेस्ट किया जाता है, उसके बाद उनको पैक करके डिस्ट्रीब्यूटर के ज़रिए मार्केट में लॉन्च किया जाता है। जैसा कि आपको ये प्रोडक्ट मिल रही है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो ग्रुप टू प्रोडक्ट है वो हम इम्पोर्ट करते हैं, बेस ऑयल हम इम्पोर्ट करते हैं और एडिटिव भी हम इम्पोर्ट करते हैं। उसमें जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं लुजोन 4500 डीजल इंजन ऑयल के लिए बेहतरीन, और पेट्रोल के लिए भी इसमें 4500 है, वो भी बेहतरीन कारकर्दगी का आमिल है। इसके साथ जो ग्रुप टू बेस ऑयल से तैयार करता है हाइड्रोलिक 68, वो समझ लें कि वो ऐसा हाइड्रोलिक है जो किसी भी मल्टीनेशनल कंपनी का बासानी मुकाबला कर सकता है, बल्कि उससे भी अच्छा उसका रिज़ल्ट है, क्योंकि उसमें जो एडिटिव पैकेज है वो बहुत ही आउटस्टैंडिंग है। यानी कि एक होता है ना कि एक बंदा पास करता है, मिसाल के तौर पे आपके घर में बच्चे पढ़ते भी होंगे यकीनन, तो बच्चे पास हो जाते हैं, कोई ए ग्रेड से होता है, कोई बी ग्रेड से होता है, कोई सी ग्रेड से होता है, लेकिन पास सभी करते हैं वो। इसी तरह से ऑयल का जो टेस्ट है उसके अंदर जितने अच्छे मार्क्स होंगे, जितनी अच्छी उसकी प्रॉपर्टीज़ होंगी, जितने ज़्यादा उसमें केमिकल्स होंगे, उसकी परफॉर्मेंस बेहतर से बेहतर होती जाएगी। तो ये बात जो है वो काबिले गौरतलब है और समझने वाली है कि कंपनी जो है वो किस मयार का तेल जो है बना रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हम प्रोडक्ट का मयार दे रहे हैं, जो आज से 8 साल पहले हमने जब कंपनी स्टार्ट हुई थी हमारी, जो मयार उस वक्त दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हम वही मयार दे रहे हैं। और यही वजह है कि हमारी बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी नहीं है, बहुत ज़्यादा हमारे प्रोडक्ट में स्कीमें नहीं होती, क्योंकि हमारी कोशिश ये होती है कि हम क्वालिटी प्रोडक्ट्स दें। जो मशीन आपकी है बहुत कीमती है, जो गाड़ी है वो बहुत कीमती है आपकी, 100-200 रुपए के फ़र्क से आप एक सस्ता तेल ले लेते हैं, लेकिन ये कि उसके बाद उसकी गाड़ी की मेंटेनेंस बढ़ जाए तो वो आपको ज़्यादा कॉस्ट कर जाती है। गाड़ी खड़ी भी हो सकती है और उसकी मेंटेनेंस में जो काम होता है, जो वक्त लगता है, उस पर पैसे भी लगते हैं और आपका वक्त भी ख़राब होता है।
तो हमारी कोशिश होती है कि हम अच्छे से अच्छी चीज़ आपको मुस्तकिल बुनियाद पर जो है फराहम करते रहें। उम्मीद है कि इस तरह के जो प्रोग्राम हैं वो आगे भी इंशाल्लाह हमारे जो दोस्त हैं इस्लाम और उनकी जो सेल्स टीम है वो मुनक्कद करते रहेंगे, और हम आपको इंशाल्लाह आपसे वादा करते हैं कि जो क्वालिटी हम आपको दे रहे हैं वो भी इंशाल्लाह बरकरार रहेगी, और आइंदा भी मुस्तकबिल में भी हम इसी तरह से जो है बैठेंगे, गेट टुगेदर करेंगे और लुज़ोन को आगे से आगे बढ़ाएंगे। आप सब मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। السلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين دعا کوئی دی کپنی تا چ اللہ تعالی دی لدی رکامی ابی ور کی او اللہ تعالی دی پدی کاروبار کے برکت وا چ نور مخ کی بوزی او سچ دا پروگرام کڑے دت چ دی صلاحیتن کے اللہ تعالی برکت وا چ او اللہ تعالی چ دا سورہ دکان نے دی جدی پ کاروبار کے اللہ برکت وا چ او چ دا چا سونا مشینان دی تم دعا کوئی چ اللہ تعالی دیپ دی کا مشینان کے دیپ دے لاس کے اور دیپ دی کاروبار کے اللہ برکت واشے او یا اللہ تعالی تمن دے مشکلات نو ساتھی تمن طرف دے ہر طرف حافظ و ناصر شی او داسوں بن مارے چے اگے خدا پاک دے دیدا قدموں دے کئی پتہ لگے واشے او یا اللہ تعالی تمن دے ٹون نہ رضا شی او یا اللہ تعالی من دے علاج بیماری نو ساتھی مصیبتوں نو ساتھی تکلیفوں نو ساتھی بد استر کو بد نظر نو ساتھی او یا اللہ تعالی زمن پجون کی داس یو دغه پیدا کی چې نکار پیدا کی چې زمن د چا سره ملایوي کی چې زمن د سو خپن شپ دنیا کی او یا اللہ تعالی چې کلم ځان ته بلی په داس ټین کی مولی چې ایمانم کامل یو دا کلمم په خپل باندې جاری کی چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم